देखिए दोस्तों, हमारे एक बच्चा थी, उसको मुआ दिया गटई चाँप के हमारे दुश्मन लोग। मैं क्या करूं, मैं बकरी के डोरियाने चले गए, घर पे कोई नहीं है। हमारे बच्चे के देखिए गटई चाँप के हमारे दुश्मन लोग मुआ दिया। आज के मेरे बच्चों को मुआ दिया, बिहान को हमारे लड़कों को इस सूतले में मुआ दे।